दोस्तों, हाल ही में एयर इंडिया के जंबो जेट बोइंग 747 ने अपनी आखिरी उड़ान भरी। बोइंग 747 को स्काई क्वीन कहा जाता था। जब उसने भारत से आखिरी बार उड़ान भरी तब कुछ कलाबाजी करते हुए आसमान में उड़ गया। ऐसा पायलट के अंतिम उड़ान या विमान के रिटायर होने पर किया जाता है। कभी राष्ट्रपति से लेकर प्रधानमंत्री तक इस विमान से सफर करते थे। अफ्रीकी देश नामीबिया से 8 चीते भी इसी विमान पर लाए गए थे। इसकी अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि अमेरिका के राष्ट्रपति का यह पसंदीदा विमान माना जाता है। बोइंग 747 विमान ने पहली बार 1959 में उड़ान भरी थी और अब अप्रैल 2024 में हमने अपने आखिरी आसमान की रानी B747 को मुंबई से रवाना होने वाले विमान को अलविदा कहा। भारत आपकी उन सब शानदार उड़ानों के लिए आपका धन्यवाद करता है।